हेलो फ्रेंड्स, मेरे आज की इस वीडियो में मैं अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ कीपैड के लावा A1 की, जो कि बेस्ट बजट फ़ोन है कीपैड का। तो चलिए शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले मैं आपको कहता हूँ कि वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का लाल बटन आ रहा होगा, उस पर क्लिक कर दीजिए और बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिए। इससे आपको फायदा होगा कि मेरे चैनल की वीडियो सबसे पहले देखें आप। तो चलिए शुरू करते हैं। ये मोबाइल आपको फ्लिपकार्ट में मिलेगा, जो कि 800 रुपये का भी नहीं पड़ने का आपको, जो कि मैं ऑफलाइन से मार्केट से मैंने खरीदा था ये मोबाइल, तो इसलिए मेरे को महंगा पड़ा। महंगा भी कुछ नहीं है, क्योंकि 800 रुपये का बेस्ट फ़ोन है, क्योंकि ये मोबाइल डबल सिम और एक चिप का है, जो कि अपने आप में बहुत अच्छा है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।